गले में खराश, बंद नाक, सर्दी और खांसी सब एक साथ परेशान करते हैं, तो कुछ घरेलू नुस्खों का उपयोग कीजिए और राहत पाइए। मैं गुनगुना नमक का पानी हूँ रे। मैं गले की सूजन कम करता हूँ। गरारे करोगे तो दर्द और जलन धीरे धीरे कम हो जाएगी। हम शहद और अदरक हैं रे। हम गले की जलन और खांसी को शांत करते हैं, धीरे धीरे आराम देते हैं और इन्फेक्शन से लड़ते हैं। अरे मैं हल्दी वाला दूध हूँ। मैं शरीर को अंदर से ठीक करता हूँ। रात को मुझे पीने से खांसी और सर्दी से राहत मिलती है। ओए, मैं भाप हूँ रे। मैं बंद नाक को खोलता हूँ और सांस की प्रक्रिया को आसान करता हूँ। दिन में 1-2 बार मुझे लोगे तो जल्दी राहत मिलेगी रे। जा। ज्यादा जानकारी के लिए कॉल या मैसेज करें आज ही इस नंबर पर। अंजनी कुमार मुरारका 8971314484।